జాతీయవాద జర్నలిజానికి అసలైన వేదిక నేషనలిస్ట్ హబ్ ని సబ్స్క్రైబ్ చేసుకోండి. నోటిఫికేషన్స్ కోసం బెల్ ఐకాన్ పై క్లిక్ చేయండి. నమస్తే, వెల్కమ్ టు నేషనలిస్ట్ హబ్. ఈరోజు ఒక అద్భుతమైన వ్యక్తిని మీకు నేను పరిచయం చేస్తూ ఉన్నాను. ప్రస్తుతం సార్వత్రిక ఎన్నికల్లో భారతీయ జనతా పార్టీ 240 స్థానాల్ని కైవసం చేసుకుంది. అయితే పూర్తి మెజారిటీ మార్క్ని దాటని పరిస్థితి కనబడుతోంది. దీనికి కారణాలేంటి? దేశవ్యాప్తంగా మోదీ హవా లేదా ప్రభంజనం కొనసాగుతూ ఉన్నది అని అనిపించిన అంచనాలన్నీ కూడా ఎందుకు తలకిందులయ్యాయి? ముఖ్యంగా ఉత్తరప్రదేశ్లో ఎందుకని సీట్ల సంఖ్య తగ్గింది? ఎస్, మోదీ 3.0 సాధ్యమే అయింది అండ్ మోదీ సర్కార్ కొలువు తీరబోతోంది. అయినప్పటికీ భారతీయ జనతా పార్టీ ఆశించిన మేర సీట్లు ఎందుకు రాలేదు అనే ఒక కీలకమైన ప్రశ్నకు జవాబులు వెతికే ప్రయత్నం చేస్తూ ఉంటే, భారతీయ జనతా పార్టీ జాతీయ స్థాయిలోని థింక్ ట్యాంక్కి అనుసంధానంగా పనిచేస్తున్నటువంటి వ్యక్తి, సీనియర్ పాత్రికేయులు, ఉత్తరప్రదేశ్కి సంబంధించినటువంటి వ్యక్తి అండ్ అంతేకాదు మొన్న తెలంగాణ అసెంబ్లీ ఎన్నికల్లో కూడా సునీల్ బన్సల్ గారి, భారతీయ జనతా పార్టీ జాతీయ ప్రధాన కార్యదర్శి అయినటువంటి సునీల్ బన్సల్ గారి, ఆయనకి తెలంగాణ, ఒడిశా అండ్ వెస్ట్ బెంగాల్ ఈ మూడు రాష్ట్రాలకు సంబంధించిన బాధ్యతలు సునీల్ బన్సల్కి అప్పగించారు. అండ్ సునీల్ బన్సల్ టీంలో కీలక సభ్యుడిగా ఉన్నటువంటి వ్యక్తి. అండ్ ఈ రాష్ట్రాలతో పాటు ఉత్తరప్రదేశ్ రాజకీయాలు, అటు రాజస్థాన్ రాజకీయాలు, దేశవ్యాప్తంగా ఉన్న పరిస్థితులు తెలిసినటువంటి వ్యక్తి, సీనియర్ పాత్రికేయులు శ్రీ కేకే ఉపాధ్యాయ గారు ప్రస్తుతం మనకు అందుబాటులోకి వచ్చారు. వారితో మాట్లాడబోతున్నాము. ఉపాధ్యాయ గారికి అసలు నిజంగా యూపీ రాజకీయాలు మాత్రమే కాదు, ఒడిశాలో గెలుపుకి సంబంధించి కూడా వారి పాత్ర చాలా కీలకంగా ఉంది. బన్సల్ గారితో అనుసంధానంగా ఆయన పనిచేశారు అండ్ ఈవెన్ తెలంగాణలో కూడా నంబర్స్ పెరగడానికి కారకులుగా వీరి ఆలోచనలు అండ్ వ్యూహాలే ఖచ్చితంగా కారణంగా నిలుస్తాయి. సో అటువంటి వ్యక్తితో ఇప్పుడు మనం మాట్లాడబోతున్నాము. ఉపాధ్యాయజీ ప్రస్తుతం మనకు జూమ్లో అందుబాటులోకి వచ్చారు. నమస్కార్ ఉపాధ్యాయజీ. ఫస్ట్ ఆఫ్ ఆల్ కంగ్రాచులేషన్స్ ఫర్ ద విక్టరీ ఆఫ్ ఒడిశా సార్. ఆప్కా మెహనత్ రిజల్ట్స్ మే దిఖ్ రహా హై అండ్ తెలంగాణ మే బి 8 సీట్ జీత్ చుకే హై. ఫస్ట్ ఆఫ్ ఆల్ కంగ్రాచులేషన్స్. థ్యాంక్ యూ వెరీ మచ్. ఎస్, బట్ యాక్చువల్లీ ఐ విల్ గెట్ ఇన్ టు ఒడిశా లేటర్ సార్. ఫస్ట్ ఆఫ్ ఆల్ అమారా వ్యూవర్స్, అవర్ నేషనలిస్ట్ థింకర్స్, ఇన్ఫ్లుయెన్సర్స్ సబ్కే మన్ మే ఏకీ హై, ఉత్తరప్రదేశ్ మే క్యా హువా, క్యూ సీట్స్ కమ్ హో గయా, వహీ డౌట్, వహీ ప్రశ్న అనేక జనతా సే ముజే భీ వో ప్రశ్న ఆ రహా హై. ఆప్ ఇస్కే బారే మే కుచ్ బతాతే క్యా, యూపీ మే క్యా హువా? జరూర్, మే యూపీ సే తో ఖైర్ మేరా గహరా నాతా హై, మేరీ యహీ పత్రికారితా, యహీ మే సంపాదక్ థా హిందుస్తాన్ అఖబార్ కా. మే పిచ్లే 15-20 सालों से यूपी की जो राजनीति देख रहा हूँ, पॉलिटिक्स देख रहा हूँ, यहाँ पर जातियों का बड़ा विशेष रोल है. और अभी तक क्या था, 2022 का जो विधानसभा का चुनाव हुआ, इस चुनाव तक भारतीय जनता पार्टी के साथ अपर कास्ट प्लस ओबीसी प्लस कुछ एससी का वोट मिलता था. और बाकी जो एससी का वोट होता था वो बहुजन समाजवादी पार्टी को मिलता था. तो जो ट्राइंगुलर एक एंगल बनता था उसमें एससी चला जाता था बहुजन समाजवादी पार्टी को यानी बसपा के पास में, अपर कास्ट और बैकवर्ड जो है बीजेपी के पास आ जाता था, और बाकी यादव और मुस्लिम ये जो है टोटल कंसोलिडेटेड रहता था समाजवादी पार्टी के लिए. कांग्रेस इसमें कहीं नहीं थी, कांग्रेस का कोई अपना वोट बैंक भी नहीं था. इस बार 2-3 रीजन रहे जो पिछले 2-3 दिन में मुझे समझ में आए हैं. एक तो ये कि जो अयोध्या का जो कैंडिडेट है लल्लू प्रसाद सिंह, उसने चुनाव जब शुरू हुआ था उस समय एक बयान दिया, उसने कहा इस बार 400 कराना जरूरी है क्योंकि हमें संविधान बदलना है. उसका जो प्रचार हुआ वो इस तरीके से किया इंडिया गठबंधन ने, जिसमें समाजवादी पार्टी और कांग्रेस के सारे लीडर्स ने प्रचार किया कि ये संविधान बदलेंगे और आरक्षण खत्म करेंगे. उसके लिए उन्होंने मोहन भागवत जी का जो पुराना बयान था, जो बिहार चुनाव के टाइम में उन्होंने कहा था कि आरक्षण को लेकर के जो है एक बार हमें विचार करना चाहिए, सोचना चाहिए, इसकी पुनर्व्याख्या होनी चाहिए, वो वीडियो उन्होंने बहुत चलाया और इसका व्यापक असर हुआ. और इस व्यापक असर इतना देखने को मिला कि हर सीट पर
बैकवर्ड भी वोट ट्रांसफर हुआ जो बीजेपी का कोर वोट माना जा रहा था पिछले 10 साल से। इसके अलावा जो एससी का जो वोट था, वो वोट जो यहाँ दलित वोट कहते हैं उसे, वो जो मायावती का वोट था वो पूरा का पूरा चला गया इंडी गठबंधन को। ओके, तो उसकी वजह से अचानक से यादव और मुसलमान प्लस बैकवर्ड कुछ और कुछ एससी का वोट मिलकर के एक बड़ा चंक बन गया। और ये मुख्य हार का कारण मुझे ये इसमें एक समझ में आता है। अच्छा पाध्याय जी, उत्तर प्रदेश में 2014, 2017, 2019 पूरा चुनाव में पिछड़े आदिवासी दलित सामाजिक वर्ग से जुड़ा हुआ लोगों ने भारतीय जनता पार्टी के साथ थे, लेकिन इस बार थोड़ा MY कॉम्बिनेशन को ये पिछड़े और आदिवासी समाज दलित समाज पूरा इंडी गठबंधन के साथ गए। वही बोल रहे हैं ना आपने, ये रिजर्वेशन मामला 30 सीट्स डिक्लेन के लिए कारण है क्या? एंड ठाकुर और ब्राह्मण सामाजिक वर्ग वो ये इसमें क्या है? वो भी मैं बताता हूँ। ब्राह्मण वोट पूरी तरह से बीजेपी के साथ ही रहा। ठाकुर लोग इस बार कुछ नाराज दिखाई दिए। जब पहला फेज था तो फर्स्ट फेज में यहाँ उत्तर प्रदेश पश्चिम में ठाकुरों ने बड़ी पंचायतें की, उसकी वजह मानी जा रही थी कि कुछ ठाकुर कैंडिडेट्स के टिकट काटे गए थे, जिसमें जनरल वीके सिंह का टिकट जो गाजियाबाद से चुनाव लड़ते थे उनका टिकट काटा गया। तो वहाँ संगीत स्टोर में एक ठाकुर नेता है, उन्होंने वहाँ पंचायतें बुलाई ठाकुरों की, उसमें लाखों लोग इकट्ठे हुए और उन्होंने चुनाव बहिष्कार की धमकी दी। इसके अलावा उन्होंने बीजेपी को वोट न देने की अपील की। तो ठाकुर वोट यहाँ डिसाइडेड कुछ इलाकों में नहीं है, लेकिन फिर भी ठाकुर इन्फ्लुएंसर है और वो डोमिनेट करते हैं। जैसे तेलंगाना में डोमिनेटिंग जो कास्ट है वो ये रेड्डी कास्ट मानी जाती है, संख्या में कम है लेकिन डोमिनेटिंग है। करेक्ट, इसी प्रकार से ठाकुर और ब्राह्मण जो है वो कम है। ब्राह्मण तो यहाँ अच्छी संख्या में है, 14% है, और ठाकुर लगभग 8% के आसपास है, लेकिन ये जहां भी है वहां डोमिनेटिंग। तो ठाकुरों का जो एक विरोध शुरू हुआ है तो वो अंत तक जारी रहा। या ठाकुरों के नेताओं में संगीत सोम के खुलकर के बयान आए, राजा भैया जो प्रतापगढ़ के राजा कहलाते हैं उन्होंने बयान दे दिया कि हम किसी को भी समर्थन नहीं कर रहे, हमारे समर्थक किसी को भी वोट कर सकते हैं। उसका सीधा साथ गया कि समाजवादी पार्टी को चला गया वो। और इसके अलावा जो बैकवर्ड था, बैकवर्ड में कुर्मी सैतवार यहाँ जातियां हैं, कुर्मी सैतवार शिफ्ट हो गया समाजवादी पार्टी की तरफ, और एससी वोट जो बसपा को मिलता था खासतौर पर दलित वोट भी जो इस बार वो खिसक गया। जो बसपा का वोट बैंक खिसका उसका सीधा सीधा नुकसान भारतीय जनता पार्टी को हुआ, और ये नुकसान हमें बनारस में भी देखने को मिला। बनारस में जो प्रधानमंत्री की लीड है वो उतनी भारी लीड नहीं है। करेक्ट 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 जी। और कुछ भीतरघात भी हुआ है, उसके अभी एनालिसिस चल रहे हैं, टिकट वितरण को लेकर के भी कई तरह की बातें हो रही है, तो ये सब बातें। अच्छा उपाध्याय जी, कास्ट इक्वेशंस एक है लेकिन हिंदुत्व वोट तो पोलराइज होना ही है ना, क्यों नहीं हुआ? अयोध्या इंपैक्ट क्यों नहीं थे? सुनिए, अगर ये हिंदुत्व वोट पोलराइज नहीं होता, टोटल कास्ट पे चला जाता तो बीजेपी की सीट फिर आती 10 या 5, इसके बाद इतनी सीटें आती ही नहीं है, अभी 32 सीटें हैं शायद बीजेपी। अच्छा, तो हिंदू पोलराइजेशन हुआ, लेकिन जो बसपा का वोट बैंक जो बसपा को मिलना चाहिए था, अगर वो बसपा को भी चला जाता तो भी भाजपा की सीटें बढ़ जाती, क्योंकि समाजवादी पार्टी के पास में यादव और मुस्लिम के अलावा कोई कास्ट नहीं है। यहाँ दिक्कत ये हुई कि जो रिजर्वेशन को लेकर के जिस तरह की हवा चली उसकी वजह से कुछ बैकवर्ड खिसका और कुछ जो दलित एससी वोट खिसक गया, तो उसकी वजह से बहुत नुकसान हुआ। फिर अखिलेश यादव ने जो टिकट भी दिए वो, जैसे अयोध्या में उन्होंने एक पासी समुदाय से आते हैं अवधेश प्रताप जी, पासियों के बड़े नेता, उनको दे दिया, जनरल सीट है, जनरल पे एससी को टिकट दे दिया, तो पूरा एससी कंसोलिडेटेड हो गया, प्लस यादव और मुसलमान मिल गए, मुस्लिम भी वहां अच्छी खासी संख्या में फैजाबाद सीट पर, और यादव भी मिल गए, तो वो फिर बढ़ करके ज्यादा हो गया। अच्छा। तो यहाँ फिर वो हिंदुत्व का कार्ड फेल हो गया। ये कुछ रीजन रहेगा, इसलिए हिंदुत्व बहुत इस बार चल नहीं पाया, यहाँ कास्ट चली है। ओके, और एक बसपा का BSP का एक अखबार में एक आर्टिकल पढ़ रहा हूं मैंने, यूपी में 16 सीट्स में BSP का वोट मार्जिन वोट है ना, बीजेपी को मार्जिन मेजॉरिटी वोट मिला है ना,
बीजेपी विनिंग चांसेस को बीएसपी वोट थोड़ा जुड़ा हुआ है। बीएसपी वोट 73,000 अकबरपुर फॉर एग्जांपल अकबरपुर में 73,140 वोट्स बीएसपी को मिला है, लेकिन बीजेपी जीत गया है मेजॉरिटी 44,000 वोट से बीजेपी जीत गया है। सो बीजेपी जीत के लिए बीएसपी का वोट इंपैक्ट किया है, वैसा ही एक अखबार में एक आर्टिकल लिखा हुआ है। बीएसपी वोट बीजेपी को लाभ हुआ है नष्ट हुआ है, आप बता सकते क्या? देखिए बीएसपी का वोट जो अभी तक ट्रांसफर हो रहा था वो बीजेपी को होता था बीएसपी का वोट, लेकिन दलित वोट जिस जाति से मायावती स्वयं आती है ये वोट अभी तक इंटैक्ट था, ये नहीं हिलता था बिल्कुल भी कहीं भी, ये वोट मिलता रहा मायावती को, इसलिए वो 12% से वोट उनका नीचे कभी नहीं गया। लेकिन इस बार क्या हुआ कि वो वोट बैंक भी इस रिजर्वेशन की वजह से, रिजर्वेशन का जो इन्होंने एक नैरेटिव चलाया इंडिया गठबंधन ने, तो उसकी वजह से जो दलित वोट भी था वो खिसक करके चला गया समाजवादी पार्टी को, जो बीजेपी को मिलता था वो भी समाजवादी पार्टी को चला गया या कांग्रेस को चला गया। इसकी वजह से उनकी जो है जीत की संभावनाएं भी बढ़ गई और लीड भी बढ़ती चली गई। इसको भांपने में हमारे जो नेता है, भाजपा के नेता है, मुझे लगता है चूक गए। अच्छा, दो चीज सोशल मीडिया में अभी प्रस्तावित हो रहे हैं, वो दो चीज है। एक, योगी जी जो सीट्स बताया है वो उनको टिकट नहीं मिला है, वैसा एक प्रचार हो रहा है। मुझे लगता है ये गलत प्रचार हो रहा है, क्योंकि योगी जी और दोनों डिप्टी सीएम जब सीईसी की मीटिंग हुई उसमें बुलाए गए, उसमें मौजूद रहे, माननीय मुख्यमंत्री जी के कहने पर माननीय मुख्यमंत्री की सलाह से ही टिकटों का वितरण भी हुआ, तो लेकिन जब चुनाव परिणाम आशा के अनुरूप नहीं आते हैं तो बहुत तरह की बातें फिर फील्ड में होने लगती है। इनका कोई अर्थ नहीं है, क्योंकि मुझे तो पता है कि योगी जी हर चुनाव से संबंधित जो भी मीटिंग होती थी और खासतौर पर टिकटों को लेकर के जितनी भी मीटिंगें होती थी उसमें योगी जी मौजूद रहे। तो ये जो जिम्मेदारी है वो सामूहिक जिम्मेदारी है, किसी एक के ऊपर या किसी बॉल दूसरे के पाले में डालने से जो है वो जिम्मेदारी खत्म नहीं हो जाती। ये चूके हैं, मैंने कहा ना कि हम आरक्षण वाले नैरेटिव का जवाब भाजपा नहीं दे पाई। मैं आपको बता रहा हूं कि केवल और केवल इसी नैरेटिव की वजह से भाजपा को ये देखना पड़ा है, इसके अलावा और कोई रीजन मुझे नजर। और अयोध्या में थोड़ा कॉम्पेंसेशन के वो भी चल रहे ना, अयोध्या में जो डेवलपमेंट हो गया है उधर कॉम्पेंसेशन। हाँ, वो भी हाँ बिल्कुल, ये भी एक रीजन है कि अयोध्या में जो डेवलपमेंट चल रहा है उसमें बहुत सारे लोगों की दुकानें, बहुत सारे लोगों के घर तोड़े गए और उनको मुआवजा मिलना था, तो वो मुआवजा जो रेट तय है, सर्किल रेट तय है, उससे मिला नहीं, और जो मिला है वो या तो कम मिला है या अभी तक मिला ही नहीं। अच्छा, इससे लोग बहुत दुखी हैं, नाराज हैं, जिनके घर टूटे हैं, जिनके घर हटे हैं, उसको लेकर के भी एक कुछ चीजें सामने आई है। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, ये बात सही। अच्छा, और एक बात, अभी ओडिशा के चुनाव के बारे में बात करेंगे। सुनील बंसल जी यूपी से बाहर आके ओडिशा में और तेलंगाना में बहुत अच्छा रिजल्ट दे रिया, लेकिन उत्तर प्रदेश में सुनील बंसल जी का इफेक्ट नहीं है। आज अभी बाहर आने के बाद उत्तर प्रदेश में ऐसा रिजल्ट्स आ गए क्या, ऐसा बोल सकते क्या हम? यहाँ पर लोग ये कह रहे हैं कि बंसल जी, सुनील बंसल जी का जिस तरह से संगठन पर पकड़ थी, जिस तरह से वो बूथ लेवल पर काम करवाते थे अपने कार्यकर्ताओं से, संगठन के लोगों से, बीएलओ लेवल पर काम होता था कि किस तरीके से पर्चियां पहुंचानी है, घर घर जाना है, एक एक आदमी को लगना है, वो ऐसा लोग कह रहे हैं कि वो कमी यहाँ दिख रही है। हारने के बाद में सबका कहना है कि बंसल जी की कमी यहाँ पे नजर आती है। अच्छा, ऐसा सुनाई दे रहा है इसको। मैंने कहा ना, हार के 100 कारण है और जीत के 100 दावेदार वो मिल जाते हैं। अच्छा, तो ये ऐसा नहीं कह सकते कि ये बात सही है कि बंसल जी ने यहाँ पे 2014 के बाद से संगठन को बहुत मजबूत किया था, उन्होंने बहुत मेहनत की थी, एक एक कार्यकर्ता से उनका जीवन संपर्क था, हर गांव में हर गली में उनके लोग थे, उनकी टीम थी, तो वो एक अलग तरह के बेजोड़ व्यक्ति हैं। उसका एग्जांपल आप उड़ीसा में देख ही रहे हैं कि उड़ीसा में कोई ये मानने को तैयार नहीं था कि नवीन पटनायक जी को कोई हरा सकता है। और मैं भी जब गया था, मुझे छोटी मोटी जिम्मेदारी दी गई थी, तो मैं भी उनकी टीम का एक हिस्सा रहा, और मैं जब वहां गया तो मुझे भी लगा कि हाँ जीत पाना मुश्किल है, लेकिन फिर जिस तरह की माइक्रो लेवल पर वर्किंग होती है,
और जिस तरह से लोगों को काम में लगाया गया, तो जो एंटी इनकम्बेंसी का पूरा फायदा मिलना चाहिए था वो हमको मिला। और वहां पर जो लोग नाराज थे बीजेडी से, वहां के जो प्रशासनिक जो एक सिस्टम था उससे नाराज थे, उड़िया अस्मिता की बात वहां आ गई थी, तो वहां के लोगों ने जमकर के वोट किया भारतीय जनता पार्टी को, और परिणाम सामने है। आज 20 लोकसभा सीटें 21 में से भाजपा के पास में है, बीजेडी वहां जीरो हो गई है, एक सीट जो जीती भी है वो विपक्ष ने तो वो कांग्रेस को गई है। इसके अलावा विधानसभा में भी बेहतरीन जो है रिजल्ट रहा है। मान के ये चला जा रहा था कि लोकसभा में भाजपा अच्छा करेगी, और 15 से 18 सीटों का एक अनुमान था मोटे तौर पर, 14 भी बोलते थे कुछ कुछ लोग, और विधानसभा में बोलते थे कि विधानसभा में भाजपा चूक जाएगी। लेकिन बाद में ये हुआ कि विधानसभा भी हम अच्छा कर सकते हैं, और फिर जब प्रधानमंत्री मोदी की रैलियां वहां हुई लगातार, उन रैलियों ने पूरा माहौल बदल के रख दिया और उड़ीसा में आज परिणाम सामने। या तीन चार हफ्ते पहले शायद आपसे मैं बातचीत किया, उस टाइम पे मैं पूछा कि उड़ीसा में क्या हो रहा है। उड़ीसा में तो आप उस टाइम में ही बताया, उड़ीसा में गवर्नमेंट आ रहा है, सरकार बन रहे है, ऐसा बोले। हाँ, तब तक हमको लगने लग गया था क्योंकि जनता का मूड जो है वो समझ में आ जाता है। हाँ, तो जब हम फील्ड में गए, लोगों से बात की, मीडिया के सारे लोग मेरे संपर्क में थे, और जो फिर हमने अपनी एक टीम भी हम लोग भेजते हैं गाँव में, उनसे सही रिपोर्ट देने को बोलते हैं, तो उसमें ये निकल के आ रहा था कि पब्लिक पूरी तरह से चेंज का, परिवर्तन का मूड बना चुकी है वहां पे, और परिवर्तन के लिए दूसरा जो विकल्प है वहां पे वो भारतीय जनता पार्टी ही है, तो भाजपा को वोट मिला, उसे फायदा मिला। परफेक्ट परफेक्ट। उड़ीसा में ये पांडियन का क्या है सर, पांडियन फैक्टर? पांडियन फैक्टर ऐसा कि पांडियन वहां पे एक आईएएस अधिकारी थे और नवीन पटनायक जी काफी विश्वसनीय रहे, लेकिन बाद में ये हुआ कि पांडियन ने पूरा मुख्यमंत्री कार्यालय जो है वो कैप्चर कर लिया एक तरह से, मुख्यमंत्री उनके कहने के अनुसार काम करने लग गए, मुख्यमंत्री पपेट हो गए उनके, और इस वजह से जो है वो दिक्कतें हुई। फिर वो बाहर के स्टेट के थे तो उसकी वजह से जो है बाहर की स्टेट होने की वजह से उड़िया अस्मिता, उड़िया संस्कृति, उड़िया विरासत पे बात होने लग गई, और उसका फिर नुकसान हुआ कि बाहर का आदमी हमको कैसे गवर्न कर सकता है। तो उसमें आप ये समझिए विरोध इतना था कि बीजेपी के नेता भी जो है वो पांडियन से डरने लग गए थे, मुख्यमंत्री नवीन पटनायक से कोई मिल नहीं सकता था बिना पांडियन की परमिशन के, और स्थिति ये हो गई थी कि जो डिजिटल सिग्नेचर होते हैं मुख्यमंत्री की बगैर जानकारी के पांडियन सिग्नेचर करके ऑर्डर पास कर देते थे, तो इस तरह की स्थितियां थी जी। अच्छा, आप बहुत बिजी है मुझे पता है, लेकिन एक लास्ट क्वेश्चन मैं पूछता हूँ आपको। लेकिन अभी अभी तेलंगाना में या इवन आंध्र प्रदेश में बहुत कुछ चल रहा है कि चंद्रबाबू नायडू जी का हिस्सा कैसे रहता है एनडीए सरकार में, एक चीज है, और दूसरा ये कि अभी ऑर्गेनाइजेशनल रिव्यू कुछ चल रहे क्या, ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चरल चेंजेस और लीडरशिप रोल्स में थोड़ा बदलाव हो सकते क्या, इसके बारे में कुछ बात बताते क्या? दिल्ली में क्या हो रहा है, दिल्ली में कैसे चिंतन कर रहे हैं अभी? अभी तो दिल्ली में केवल शपथ की तैयारियां चल रही है, और ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर के बारे में जहां तक बात है तो मैं इस पूरी इकाई में बहुत छोटा सा एक अदना सा व्यक्ति हूँ, तो इसलिए मुझे उसकी जानकारी बहुत नहीं है कि क्या हो रहा है वहां पे। आप बहुत ह्यूमिलिटी से बताते हैं, लेकिन हमको पता है कब क्या है। ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर के बारे में मेरे पास जानकारी बिल्कुल भी नहीं है कि क्या हो रहा है, क्या हो सकता है। हाँ, लेकिन ये ऐसा लगता है कि काफी कुछ चेंजेस होंगे, बहुत सारे राज्यों में होंगे, तो वो एक सामान्य प्रक्रिया की तरह उसको लेना चाहिए। जहां तक सवाल है चंद्रबाबू नायडू जी का, तो चंद्रबाबू नायडू एक बहुत समझदार किस्म के राजनेता है। वो एनडीए के साथ पहले भी रहे हैं, अटल बिहारी वाजपेयी गवर्नमेंट में, और उस समय एनडीए के संयोजक वही हुआ करते थे, कोऑर्डिनेटर, तो नेचुरल अलायंस जो है उनका बीजेपी के साथ है, और ये वो भी जानते हैं। दूसरी तरफ जो इंडी गठबंधन है वहां पर आप जा तो सकते हैं उनके साथ, जाने में किसी का कुछ नहीं कह सकते, ना चंद्रबाबू नायडू जी का कह सकते हैं, ना नीतीश कुमार जी का कह सकते हैं, लेकिन यहाँ आपको केवल एक बीजेपी पार्टी को समर्थन देना है, वहां आपको
20-30 दल हैं जो अलग अलग जगहों से जीत के आए हैं, नेचुरल अलायंस नहीं है। ममता बनर्जी कांग्रेस के खिलाफ लड़ती है, आम आदमी पार्टी पंजाब में कांग्रेस के खिलाफ लड़ती है, केरल में कम्युनिस्ट और कांग्रेस लड़ते हैं, तो वो जो एक अलायंस है वो मजबूरी का गठबंधन है। तो जब ये सरकार में आएंगे तो फिर इनके लड़ाई झगड़े बहुत चालू हो जाएंगे। इस बात को चंद्रबाबू भी समझते हैं कि उनके साथ वो सुरक्षित नहीं है, कुछ समय के लिए पद पा सकते हैं, बहुत मलाईदार पद भी हो सकता है मिल जाए उनको, लेकिन स्थायी तो नहीं है, स्टेबिलिटी नहीं है। लेकिन अगर इस गठबंधन के साथ रहते हैं तो महज 30 सीटों की कमी है, बहुत ऐसी बड़ी बड़ा भारी नंबर कम नहीं है। 241 सीटें, 241 तो अकेले भाजपा की है, तो भारतीय जनता पार्टी के साथ में चलना थोड़ा सा आसान रहेगा और स्टेबिलिटी के साथ चल सकते हैं, स्थायित्व के साथ चल सकते हैं। अच्छा, तो ये एक मुझे लगता है कि इसलिए चंद्रबाबू नायडू अभी ऐसा कोई निर्णय करेंगे मुझे लगता नहीं। ओके, करेक्ट करेक्ट। लास्ट एंड फाइनल क्वेश्चन सुनील बंसल जी, अभी ओडिशा और तेलंगाना एंड वेस्ट बंगाल का इंचार्ज है, जनरल सेक्रेटरी है। ओडिशा में बहुत अच्छा सा रिजल्ट्स आ गए, गवर्नमेंट सरकार बन गए और क्लीन स्वीप कर दिया पार्लियामेंट में भी, तेलंगाना में भी 8 सीट, दिस इज वेरी वंडरफुल ग्रोथ है। तेलंगाना असेंबली चुनाव में तो हम इतना अच्छा नहीं कर पाया, लेकिन तेलंगाना में भी सरकार बनने के लिए कोशिश किए थे। तेलंगाना में सरकार बनना और ओडिशा में सरकार बनना, दोनों में अंतर क्या है? आपका अब दोनों राज्यों में काम किया ना, आपका एनालिसिस सुनना चाहता हूं। और तेलंगाना में सरकार बनने के लिए आवश्यकता है क्या, कब बनेगा, कैसे बनेगा, कुछ फ्यूचर फोरकास्टिंग। मैं आपको अभी से बता रहा हूँ, 2029 में तेलंगाना में चुनाव होंगे, 2029 में होंगे, 28 में होंगे, हाँ 28 में वहां चुनाव होंगे, 2028 में वहां भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनेगी, ये मैं कह सकता हूँ जो बंसल जी की कार्यशैली है उसको देखते हुए। ओके ओके, राइट सर, थैंक यू वेरी मच उपाध्याय जी, थैंक यू वेरी मच उपाध्याय जी, बहुत बड़ा बिजी टाइम में आप हमको भी थोड़ा टाइम दे दिया, थैंक यू वेरी मच, थैंक्स अ लॉट एंड ऑल द वेरी बेस्ट सर। थैंक यू, सो नाइस ऑफ यू, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू। सो चूसर कदा, అది సునీల్ బన్సల్ గారితో ప్రత్యేకమైనటువంటి అనుబంధం కలిగినటువంటి వ్యక్తి కేకే ఉపాధ్యాయ గారు. అండ్ అంతేకాదు అమిత్ షా లేదా బీజేపీకి సంబంధించినటువంటి నేషనల్ థింక్ ట్యాంక్స్లో ఆయన కీలకమైన రోల్ పోషించారు, అండ్ సీనియర్ పాత్రికేయులు కూడా. సో బేసికల్లీ పాత్రికేయ వృత్తిలో ఉన్న వాళ్ళకి అన్ని రాష్ట్రాలపైన ఒక అవగాహన ఉంటుంది, ఈక్వేషన్స్ పట్ల అవగాహన ఉంటుంది, అండ్ ఉత్తరప్రదేశ్లో స్పెసిఫిక్గా ఆయన పనిచేసిన అనుభవం ఉంది కాబట్టి వారికి చాలా స్పష్టమైన అధికారిక అంశాల విషయం దగ్గర నుంచి కూడా గ్రౌండ్ లెవెల్ యాక్టివిటీస్ వరకు అన్నీ తెలుసు. సో వారి అంచనా ప్రకారం అయితే వారు చెప్తున్న దాంట్లో కీలకమైన విషయం ఏంటంటే కాస్ట్ ఈక్వేషన్స్ బాగా పనిచేశాయి ఉత్తరప్రదేశ్లో, ముఖ్యంగా రిజర్వేషన్లను తీసివేస్తారు అన్న ప్రచారం జోరుగా ఇండి అలయన్స్ లేదా సమాజ్వాదీ పార్టీ చాలా గట్టిగా చేసింది, దాంతో దళిత్ ఓటు చాలా వరకు షిఫ్ట్ అయింది అనేది వారు చెప్తున్న అంశం. అండ్ ఇక మిగతా కారణాలు కూడా చాలానే ఉన్నాయి, ఇవన్నింటినీ కూడా విశ్లేషించుకుంటామనేది వారు చెప్తున్నారు. అండ్ ఒడిశాలో అనేక అంశాలు పనిచేశాయి, ఒడిశాలో అధికారంలోకి రావడానికి చాలా క్షేత్రస్థాయి వరకు వెళ్ళి పనిచేయడంతో ఒడిశాలో భారతీయ జనతా పార్టీ అధికారంలోకి వచ్చింది అనేది వారి ఆలోచనలు. అండ్ అట్ ద సేమ్ టైం 2028లో జరిగే తెలంగాణ అసెంబ్లీ ఎన్నికల్లో ఖచ్చితంగా గెలిచి తీరతాము, బీజేపీ ప్రభుత్వం ఏర్పడి తీరుతుంది అనేది వారి అంచనా అండ్ వారి ధీమా. సో మీ అభిప్రాయాలు కూడా తెలియజేయండి, ఈ వీడియో నచ్చితే లైక్ చేయండి, 10 మందికి షేర్ చేయండి, మీ కమెంట్స్ ద్వారా మీ అభిప్రాయాలు మాతో పంచుకోండి. మనసా వాచా కర్మణ దేశహితం కోసం పరితపించే నేషనలిస్ట్ హబ్ గ్రూప్ ఆఫ్ ఛానల్స్ని సబ్స్క్రైబ్ చేసుకుని జాతీయవాద జర్నలిజాన్ని ప్రోత్సహించండి. థ్యాంక్ యూ వెరీ మచ్. ఈ వీడియో మీకు నచ్చినట్టయితే లైక్ చేయండి, 10 మందికి షేర్ చేయండి, అలాగే కామెంట్ల రూపంలో మీ అభిప్రాయాలను మాతో పంచుకోండి. నేషనలిస్ట్ హబ్ గ్రూప్ ఆఫ్ ఛానల్స్ను సబ్స్క్రైబ్ చేసుకుని తెలుగునాట జాతీయవాద జర్నలిజాన్ని ప్రోత్సహించండి. ఈ వీడియో కింద ఉన్న బెల్ ఐకాన్ పై క్లిక్ చేయడం మర్చిపోవద్దు.